दोस्तों एक बार ये तीन लोग अपने मतीरे के अंदर से पैसे निकालते हैं और उसके बाद ये दूसरे वाला जैसे ही निकालता है तो उसको पैसे मिल जाते हैं। क्या ये तीसरे वाला निकाल पाता है पैसे या नहीं, वो जाने से पहले अगर आप लोग भी इन पैसों से ज्यादा अपनी माँ से प्यार करते हो तो इस वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना, क्योंकि इन पैसों की कीमत माँ के प्यार के सामने कुछ भी नहीं होती। तो एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर दे। और उसके बाद इस तीसरे वाले को कुछ नहीं मिलता और उसके बाद ये फिर से आ जाता है पहले वाला, इसको फिर से मिल जाता है और उसके बाद ये दूसरे वाला आता है, दूसरे वाले को नहीं मिलता है और उसके बाद इस तीसरे वाले को भी मिल जाता है पैसा। गाइस कमेंट जरूर बताइए आपने ऐसी गेम खेली है या नहीं, आपको पैसा मिला या नहीं।